दोस्त कड़वा है लेकिन सच है, अगर तुम लड़के हो ना तो तुम सक्सेसफुल क्रिएटर नहीं बन सकते। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि तुम्हें भी पता है हम लड़कों की ना समाज में कोई वैल्यू होती है और ना कोई सोशल मीडिया पर, और ना ही हमें कोई सपोर्ट करता। भाई हम इतनी मेहनत करके वीडियो बनाते हैं ये सोच कर कि एक दिन हम भी वायरल जाएंगे, लेकिन यहाँ साला 1000 से ऊपर ही व्यूज नहीं आते। और वही बात करें लड़कियों की, उनका सही है भाई, कर दो थोड़ा सा कच्चा बादाम पक्का बादाम, दिखा दो थोड़ा सा शरीर, फॉलोअर्स की बारिश हो जाती है भैंस की तरह। और हम लड़के यहाँ बना बना के मर गए। देखो दोस्त मैं तुम्हें डिमोटिवेट नहीं कर रहा, बस तुम्हें समाज का सच बता रहा हूँ कि यहाँ पर लड़कों को कोई सपोर्ट नहीं करता, लेकिन लड़कियों को